हाँ और वो तो पैंजी, आज शाम को आने वाले थे ना आ, हाँ जी आ, लेकिन वो जल्दी आ गए उनको पता नहीं था ना कि उनके पिंड से यहाँ तक आने में कितना टाइम लगेगा जी तार जी अब क्या होगा हमारी तो तैयारियां भी पूरी नहीं हुई नहीं हुई तो अब आप जाएगी? आपका

तोरा नौकरों को कहकर कुर्सियां लगवा पाती जी जीद। इस घर के कई कादे कानून हैं जिन्हें सबको मानना पड़ता कोई आसमान से नहीं उतरी कि जिसके लिए कानून बदले जाए अगली बार गलती करने से पहले सौ सो बार सोच लेना क्योंकि सजा इससे भी कठोर प्राणो हाँ जी अच्छा इसको प्रया कर हाँ जी राजी। हाँ <laughs> <ना, हगीद laughs> बस बस कुछ लेकर चले आज आज ध्यान बैठो बेटा डॉली डॉली पुत्र आई चाची थी छेतिया साले कुट-कुट के तो मेरी कमर ही रह गई बस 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 एक मिनट और अब गलती की है तो सजा तो मिलनी थी ना कुत्ते क्यों पता नहीं सी जी के कानून तोड़ने की क्या सजा होती है? पता सब ठीक हो जाएगा है। ते चाची मैं तो कहती हूँ हमारी गीत बड़ी लकी है इसे तो फिर भी कम सोटिया पड़ी है याद है ना पिछली बारी मैंने पड़ोसियों से सिर्फ दो चुगली की थी कितनी सोटियाँ खानी पड़ी थी हर बात के साथ तेरी कहानी जरूर जुड़ी होनी चाहिए है ना गीत नीत रोना बंद करना ऐसी शक्ल लेके जाएगी लड़के वालों के सामने चल इसके हां जी केड़ी गल है पुत्र आपको पता है आप अठारह साल के हो गए हो जब मेरा ब्याह होया सी ना मैं तो सिर्फ सोलह साल की थी पुत्र पुछ ले पर जाए जी नू गीत तू तो ऐवे तो ही रोई जा रही है अरे अभी तो सिर्फ लड़के वाले देखने आए हैं कौन से तेरी शादी हो गई है चलो बहुत हो गया प्यार कर उसको ना ओ महारानी मुझे उठा मेरी कमरे नहीं चल रही इधर आके उठा जी आई कभी कोई काम ढंग से कर ही नहीं सकती और साथ में चल नहीं तो तेरी तो ही नहीं मुखनिया सुन। सुन ऐसे पहली बार देखने से ब्याह तय नहीं हो जाता मेरे जैसी सोनी कुड़ी नीर जी से पहले चार मुंडे देखने आए थे कितने चार आल का गड्ढा पांचवी बार में खा हाँ हुई थी चेती चेती शादी भी करनी मैं कहना था मुझे आपको इतना दूर नहीं जाना ना कि। ऐसा नहीं होता किसी ने सुनी है तो फिर तेरे सवाल तारजी के फैसले से नहीं तुझे पता है ना नारजी जो भी फैसला लेते हैं हमारी भलाई के लिए लेते हैं ना नागिर तुझे सब पता है बाबा जी सब की भली करेंगे पता है ना अब तैयार होना तो मेरी गीत कैसी लगेगी गीत गीत दीदी मैंने अभी अभी छत से देखा है मुंडे वाले ना वो गुरुद्वारा चौक के पास पहुंच गए हाँ जी अपा गीत मैंने कहा ना कहा था ना हम तो तू छेती तैयार हो जा जल्दी कर जल्दी कर बेटे और देख तेरे कपड़े वहां पड़े हैं मैं हूं आई हाँ हूं आई मैं हूं अरे डॉली सोना डॉली आप खड़े क्यों बैठिए ना अच्छे बैठो तो जी, तो जी बैठो ओ, देव जी नजर नहीं आ रहे आए है ना जी दूसरी कार में है देववीर जी ना ऐसे ही हैं। मैं तो जी इंग्लिश म्यूजिक के बिना लंबा सफर काट ही नहीं सकती अच्छा जी और फिर तो अपनी खूब जमेगी और मेरे को गाना बहुत पसंद है What? लेकिन देववीर जी को ना लाउड म्यूजिक बिल्कुल पसंद नहीं है इसलिए वो वो बाहर गाड़ी पार्क कर रहे हैं हाँ और मैं गीत की क्या तारीफ करूँ जी वो तो ना गुणों की खान है जी गुणों की खान पढ़ी लिखी संस्कारी सुशील और रीति रिवाजों को मानने वाली oh. लो जी साड़ी कुरी गीत आ गई लो जी मेरा मुंडा देखते दे कोई और लड़की शायद नहीं ये वही सेम लड़की है तुम्हें थी ना वहा बोला तुम्हें थी ना वहाँ नहीं क्या किया तूने इनके सामने भूसे में लौटना था तुझे अब क्या होगा बेटी अपनी बेटी की तरफ से हम आपसे माफी मांगते हैं जी हम माफी मांगते हैं दरना, दरना, दार जी जो कुछ भी हुआ वो तो मेरे लिए मायने नहीं रखता है आपकी इजाजत हो तो मैं आपसे ईद का हाथ मांगता हूं जी, आपकी क्या मर्जी है तार जी, इनके बाद बच्चों की जो मर्जी है वो मेरी मर्जी है मुराने अंकल जी अगर देव को गीत पसंद है तो गीत ही हमारे घर की बहू बनेगी जी, मेरे ख्याल से अगर आप लोग एक बार गीत की मर्जी भी जान लेते तो क्यों क्यों नहीं जरूर जी जरूर ठीक बेटा बोल दे हमारे परिवार में जो बुजुर्गों की मर्जी होती है वही लड़की की मर्जी होती है क्योंकि मंजूर है ना। Congratulations पर अब तो आप हमारी हो गई हमारा काम तो बन गया काम काम नहीं नए रिश्ते बन गए हाँ वही भाभी जी ओ सासूमा के पहुँच होके उनसे आशीर्वाद लेकर अच्छा मम्मी जी देव अब बस ही खड़े खड़े अपनी होने वाली दुल्हन को देखते रहेंगे कि मम्मी जी से आशीर्वाद भी लेंगे मनी जी कंगन मेरी तरफ से छोटा सा शकल बेटा बस एक छोटा सा तोहफा अरे नहीं दासी कोई काका ले ले ये तो बुजुर्गों का आशीर्वाद है इस <laughs> सृष्टि से हम कितना खुश हैं क्यों मम्मी जी वोट पर जाए जी असली खुशी तो तब होगी ना जब रोका हो जाए बिल्कुल सही कहा आपने काम्या लगे हाथ तो रोका भी कर लेते हैं बच्चे सही कह रहे हैं। आपको क्या लगता है जी रोके की इतनी जल्दी भी क्या है तो दरअसल जी हम अपनी बेटी का रोका बड़ी धूमधाम से करना चाहते हैं जी प्राजी बच्चे वाकई सही कह रहे हैं बात पक्की हो गई है तो मोहर लगा ही देते हैं नहीं, वो तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो बहन जी, मगर इसमें अगर मगर की क्या बात है मिंदर? ठीक है तो बात कर रहे हैं लोग और भाई हमारी गीत इनको पसंद आ गई है तो फिर इसमें सोचना किस बात का दौ। दौ। जी? कभी जमाने के साथ खुद को भी बदलना पड़ता है पुत्र पत्थर तुम लोग छत पे जाकर बात कर सकते हो क्या गीत बातें करो मैं यही रुकी से हमारी शादी की बात हुई है आप थोड़ा परेशान सी हैं मैं जानता हूं सब कुछ बहुत जल्दी हो रहा है हमें मिले दो घंटे हुए और रोका भी तय हो गया इसीलिए मैं आपसे अकेले में पूछना चाहता था आप इस रिश्ते से खुश तो है ना रस्ते में मैंने जिस लड़की को देखा था उसकी घबराहट में भी एक मुस्कान थी लेकिन शादी की बात होते ही वो मुस्कान गायब हो गई आपकी खामोशी मुझे यकीन दिला रही है कि आप इस रिश्ते से खुश नहीं है नहीं। क्या हुआ, क्या हुआ? क्या? मैं देखता हूं मजा आया तू यह क्या करे मेहमान है घर में ब्रिज भाजी मामला शायद हाथ से निकल है। मैंने जाए। सोचा आपके ज्यादा सोचा आमित कर भेजा दो मिलता ओ अब आप देखना, रोके से ले और शादी तक हम कितनी जबरदस्त तैयारियां करते हैं आपको तो दो आने भी चिंता करने की जरूरत नहीं है आप देखना ये मेरा छोटा वीर है ना कितनी जबरदस्त तैयारियां करता है शादी की है ना <laughs> क्यों जी इन्होंने कोई परेशानी वाली गल कर दी थी नहीं जी राजी जब आपने तैयारियों की बात करी लिए, तो एक गल करना चाहिए हाँ जी हमारे खानदान की हर शादी जद्दीपिंड में हुई है मैं चाहती हूं कि ये शादी भी वही ज्यादा दूर नहीं है जी सिर्फ छह सात घंटे का रास्ता हमारी बेटी की शादी हमारे घर नहीं होगी कोई आजकल तो, आज तो शादियां घरों में होती ही नहीं सारी marriage में ही तो होती है।, है जी? <laughs> मिंदर, अगर इनकी ये रिवायत है, तो हमें समझना हाँ। चाहिए कोई बात नहीं क्यों रानो देखो जी वैसे तो ये जो कह रहे हैं ठीक ही है पर आगे दाद जो बोले तो, तो ये है के मन चाहता था जी खानदान की बड़ी लड़की है शादी अपनी है। पर खर, मुझे इस बात से भी कोई एतराज नहीं है बस शादी पूरे रस्म रिवाज के साथ होनी चाहिए अरे शादी कहीं भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता दर्द हो रहा है अब ठीक तो है ना तो चलिए फिर मेरे साथ क्या देख रहे हो